सनी भाई हाँ जी, ये क्या है आपके पीछे? ये हमारा डेयरी फार्म है। अच्छा, इसमें कितनी गाय भैंसे हैं? इसमें 7-8 गाय भैंसे हैं। अच्छा, तो क्या मैं भी इस तरह से शुरुआत कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हो। अच्छा, इसकी वीडियो में कहाँ मिलेगी? इसकी वीडियो आपको इंस्टाग्राम में लिंक डाल रखा है, जो बायो में जाके यूट्यूब पर आ सकते हो। अच्छा, बायो पे ओके करके मैं लिंक पे क्लिक करके आपका यूट्यूब पे वीडियो देख सकता हूँ? बिल्कुल बिल्कुल जी जी। उससे हमें पूरी जानकारी मिलेगी? पूरी जानकारी है उसमें। हमने कितने रुपए में डेयरी फार्म का ये शेड बनाया, कितनी गाय भैंसे रख रही की, कितना दूध हो रहा है, कितने इनकम हो रही, वो सारा उस वीडियो में है। अच्छा, तो क्या मैं इस तरह डेयरी की शुरुआत करके दिन के 1000 से 2000 रुपए कमा सकता हूँ? यूं चुटकी में निकाल सकते हो 1 से 2 हजार रुपए आराम से यूं। ठीक है, तो जल्दी से जाता हूँ और वीडियो देखता हूँ। आप भी जाओ, हमारा यूट्यूब पर वीडियो देखो और आप भी 1 से 2 हजार रुपए यूं चुटकी में निकालो।